मेरे चैनल की किसी भी वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पे जाके सर्च कीजिए #टेक्निकल जतिन या फिर इसी वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन बना होगा उसको दबा दीजिए, साथ में बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। तो आप देख रहे हो टेक्निकल जतिन यूट्यूब चैनल। आज से 5 दिन पहले मैंने फ्लिपकार्ट से सिंपैक्स का 333 ट्राइपॉड ऑर्डर किया था, तो वो आज आ चुका है। तो चलिए हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, कुछ बातें करेंगे इसके बारे में ही। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, और अगर आपको टेक्नोलॉजी रिलेटेड वीडियो या फिर अनबॉक्सिंग वीडियो चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा नीचे सब्सक्राइब के बटन पर दबा के। तो चलिए बिना टाइम इसके शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कुछ ऐसे गत्ते के डब्बे में आया है, और ये जो गत्ते का मटेरियल है वो बहुत ही ज़्यादा हार्ड है। मुझे लग रहा है कि मुझे बहुत ही ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी इसको खोलने में। तो चलिए हम इसको खोलते हैं। और ये मैंने इसको सीजर ली, इसको मैं पहले टेप काट देता हूँ मतलब कि। और दोस्तों इसको मैंने काट दिया, आगे लगता है मुझे हाथ का इस्तेमाल करना पड़ेगा, और इसको मैं करने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा टाइट है। इसको मुझे फास्ट फॉरवर्ड करना पड़ेगा। और जैसे कि आप देख पा रही है ऑलमोस्ट हो ही गया। और दोस्तों अगर आप भी अनबॉक्सिंग कर रहे हो इसकी, या फिर अगर आप इसके गत्ते को उतार रहे हो तो ध्यान से उतारिएगा, क्योंकि इसके साथ साथ वारंटी कार्ड भी जुड़ा हुआ है जो कि मेरे से फट गया है, तो आप ध्यान से करिएगा। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो इसके ऊपर कुछ ऐसे लिखा हुआ है सिंपैक्स 333 ट्राइपॉड, तो आपका भी यही लिखा होगा सेम टू सेम। तो चलिए हम इसको खोल लेते हैं और अंदर निकालते हैं इस ट्राइपॉड को। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो इसके अंदर ये निकल आया है, और ये कुछ बैग की तरह का दिख रहा है। उसकी जो क्वालिटी है वो ठीक ठाक ही है। तो चलिए हम इसको निकालते हैं इसके अंदर से। और इसके अंदर से एक और पॉलीथीन का कवर निकल आया है जिससे इसको कवर किया हुआ है। तो चलिए हम इसको उतार देते हैं, और उतारने के बाद कुछ ऐसा देखने को मिलेगा आपको ये ट्राइपॉड। इसको ऐसा करके आप खोल सकते हो, और अगर आप इसको लंबा करना चाहते हो तो मैं आपको बता दूं आप इसको 153 सेंटीमीटर तक लंबा कर सकते हो, और इसके ऊपर आप कैमरा भी लगा सकते हो। और अगर आपको मोबाइल फ़ोन लगाना होगा तो आपको मैं बता दूं इसके साथ आपको कोई मोबाइल होल्डर नहीं मिलता, तो आपको बाजार से या फिर ऑनलाइन ख़रीदना होगा। मैंने भी अभी ख़रीदना ही है। और जैसे कि आप देख सकते हो इसको आप ऐसे ही लाके पैन शॉट भी ले सकते हो, और अगर आपको इसको लंबा करना होगा तो इसको आपको यहाँ से ऐसे करके खोल देना और आपको इसको लंबा कर देना है। या भी और भी लंबा हो सकता है, उसके बहुत ही स्मूथ है। अगर आप पैन शॉट लेना चाहते हो उसके ऊपर कैमरा या फिर मोबाइल लगा सकते हो, जो कि आपको पता ही होगा। और दोस्तों इसको मैं लंबा कर देता हूँ, ये हो गया हुआ है। और जैसे कि आप देख सकते हो इसको आप ऊपर से भी लंबा कर सकते हो अपने कंफर्टेबिलिटी के हिसाब से। जैसे कि आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा ऊपर को हो गया, और ये मेरी हाइट से थोड़ा छोटा है। मेरी हाइट 185 सेंटीमीटर से ऊपर है शायद, और ये 153 सेंटीमीटर का है दोस्तों। और जैसे कि आप देख सकते हो हमारे नाइफ की मतलब कि चाकू की हालत क्या हो चुकी है। अब नीचे जाके घर वालों को दिखाऊंगा, शायद मेरी हालत वो ख़राब कर देंगे। इसको मैं ठीक करने की कोशिश करता हूँ, पर पता नहीं ये ठीक होगा कि नहीं। और दोस्तों ये बहुत ही अच्छा ट्राइपॉड है, मैं तो यही कह सकता हूँ। इससे मैं अपनी वीडियो बनाऊंगा यूट्यूब की बहुत सारी, और आपको मैं बताता रहूँगा, अपना एक्सपीरियंस शेयर करता रहूँगा यूट्यूब की वीडियोज़ में किसके साथ मेरा एक्सपीरियंस क्या था। तो अगर आप ख़रीदना चाहते हैं इसे तो आप खरीद सकते हो फ्लिपकार्ट या फिर अमेजोन से। ये आपको 800 रुपीज़ के आसपास पड़ जाएगा।
आपको मोबाइल होल्डर साथ में नहीं मिलेगा, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, आपको खरीदना पड़ेगा एक्स्ट्रा से, जो कि आपको 150 रुपीज़ या फिर 175 रुपीज़ के आसपास का पड़ेगा। ऑफलाइन मार्केट में शायद आपको 30-40 रुपये पे मिल जाए। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपकी वीडियो अच्छी लगी तो हमारी वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अगर आपको टेक्नोलॉजी से रिलेटेड कोई भी वीडियो चाहिए या फिर इन्फॉर्मेशन चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भूलिएगा, नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन पर दबा के। तो चलिए चलता हूँ, फिर मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम। मेरे चैनल की किसी भी वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पे जाके सर्च कीजिए #टेक्निकल जतिन, या फिर इसी वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन बना होगा उसको दबा दीजिए, साथ में बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए।